हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे वीके द ट्रैवलर पे। और आज हम बात करेंगे प्लेटिना एज गियर के लॉन्ग टर्म रिव्यू के बारे में और जानेंगे इनकी कुछ खूबियाँ और कुछ कमियाँ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, तो फिर से स्वागत है आपका। और आज की इस वीडियो में हमारा साथ देने के लिए हमारे एक मित्र आए हैं, जिनका कि हम स्वागत करते हैं। आइए, SR हेम्ब्रम जी। इनका भी अपना एक यूट्यूब का चैनल है, SR हेम्ब्रम, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां जाइए, वहां जाके चैनल को देखिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और इस तरह से हम लोग को मोटिवेट करिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो विकी जी, ये बाइक आपके पास कब से है? ये बाइक मैं पिछले 1 साल से यूज कर रहा हूँ। और आप बताइए बाइक के बारे में कुछ विशेषताएं और कुछ जो आपको अच्छी बातें नहीं लगी इस बाइक के बारे में, क्या क्या होना चाहिए था? जी, तो सबसे पहले मुझे इस बाइक में जो सबसे अच्छी लगी वो है इसका प्राइस, क्योंकि प्राइस के हिसाब से इस बाइक को मिडिल क्लास फैमिली आराम से परचेज़ कर सकती है। दूसरी अच्छी बात ये लगी इसका माइलेज, जो कि मुझे तो 60-65 का माइलेज ये आराम से निकाल के देती है। और बहुत सारे चेंजेस हुए हैं इस बाइक में, जैसे कि सबसे अच्छी बात है कि इसमें अब डिस्क भी आ गया है। और डिस्क आने के कारण जो है ब्रेकिंग उतना अच्छा तो नहीं बोलेंगे, लेकिन हाँ, पहले से अच्छा हुआ है ब्रेकिंग। और डेली कम्यूटर सेगमेंट की ये बहुत ही बेहतरीन बाइक है, चलाने में बहुत ही आराम है। इसका सीट का जो कंफर्ट लेवल है बहुत अच्छा है, बैठने के बाद थकान बिल्कुल नहीं लगती है। और ये इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर में आपका कुछ चेंजेस हुए हैं, जैसे कि इसमें बहुत सारी हैं, आपको मैं दिखाऊंगा। और इस बाइक में जो मुझे अच्छी नहीं लगी वो ये कि ये बाइक 60 के ऊपर जैसे ही क्रूज करती है उसके बाद गाड़ी में कुछ वाइब्रेशन सा फील होता है और गाड़ी थोड़ा सा लहराती है हवा में, जिस कारण से कि ये नॉर्मल स्पीड के लिए ही बाइक ठीक है। और ज़्यादा क्रूज़ करने पे ये गाड़ी बहुत ज़्यादा ही वाइब्रेट होने लगती है और हवा में लहराने लगती है, जिस वजह से एक्सीडेंट का डर थोड़ा बना रहता है। बाकी मामले में गाड़ी बहुत अच्छी है, लेकिन इसकी लुकिंग में कुछ चेंजेस होने चाहिए थे। बहुत ही 110 सीसी की बाइक में देखे तो और भी बहुत सारी बाइक है जिसका लुकिंग थोड़ा सा प्लेटिना से बेहतर है, लेकिन इस बाइक में लुकिंग को कंपनी ने उतना ध्यान नहीं दिया है। इसका मेन जो ध्यान दिया गया है इस बाइक पे वो है इसकी माइलेज। और ये बाइक ओवरऑल माइलेज के कारण 2020 से अभी तक में देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा सेल होने वाली बजाज की बाइक है। ये देखिए, ये आपका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है, पूरा एनालॉग प्लस डिजिटल। इसमें ये गियर शिफ्टिंग दिया हुआ है, टाइमिंग दिया हुआ है, फ्यूल गेज दिया हुआ है, ट्रिप मीटर दिया हुआ है। तो चलिए बाइक का वॉक अराउंड करते हैं और बाइक को एक बार देखते हैं।